हेलो गाइस, आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। ये फ्लिपकार्ट जो शॉपसी है वहाँ से मैंने फ्रिज कवर मंगाया है। तो ये मेरे कस्टमर का है, तो मैंने जो है इसको चेक किया है खोल के। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। ये जो है फ्रिज का हैंडल का कवर था और ये जो है फ्रिज का कवर है। देख सकते हैं कपड़ा जो है इसका बहुत ही अच्छा है, इसमें पॉकेट्स भी है। फैब्रिक मुझे बहुत ही अच्छा लगा, इसका जो है काफ़ी थिक था। और जो है ये इसका जो है मैट है, फ्रिज के जो मैट होते हैं 4 मैट है इसके अंदर में। कलर कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है, शाइनी है एकदम, बहुत ही ज़्यादा। तो मुझे तो बहुत ही अच्छे लगे इसके प्रोडक्ट। होप जो है वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।